पत्थर खा सकता हूँ। मैं भी पत्थर खा सकता हूँ। मेरे दांत कैसे गिर गए? हा हा हा, मैंने पत्थर की मिठाई खाई, तुमने जमीन के पत्थर खाए। मैं बम खा सकता हूँ। मैं भी बम खा सकता हूँ। मैंने बम की मिठाई खाई, तुमने असली बम खाया। मैं मकड़ी खा सकता हूँ। लेकिन उससे पहले आप लोग बताओ, आपको पैसा चाहिए या मम्मी का प्यार? जो लोग मम्मा से प्यार करते हैं वीडियो को लाइक करके फॉलो में बटन दबा दो। मैंने मकड़ी की कैंडी खाई, तुमने